Hello everyone, how are you? So I'm here from the practical ground. Yes, मेरा चारों ओर पानी ही पानी है और we are going to solve one of the most important phenomenon of physics and it is your relative velocity. Relative motion, two-dimensional. Yes, we are going to solve river boat problem. So, let us try to understand what is this river boat problem. River boat problem. We'll discuss the topic in details. We will also solve some numericals from Z and NEET. So, before that, let us try to understand the phenomenon. See, right now, I'm in boat. So, the boat is moving with a certain velocity, right? There is water current. Water current is there. That is, on me, two motions are there. One is the velocity of boat, and another is the velocity of river current, water current. Now, what is my actual velocity? What is my resultant velocity? We have to understand. We have to calculate it. So try to understand. Here, the river current is in this direction. River is flowing in this direction. It's called downstream. Downstream. Or main jis direction mein ja raha hu. It is opposite to the flow of water current. और जिसका हम कहते हैं कि upstream, upstream. I'm moving in upstream right now. I'm moving in upstream. Now, suppose this water current is 5 kilometer per hour. ये water current कितना है? 5 kilometer per hour in this direction. And we are moving, the boat is moving with a velocity of 6 km per hour, suppose. So, main or jo hai, abhi camera hai, or jo persons associated hai is boat mein. Sabhi ke liye, mera velocity 6 km per hour hi hai. Because we all are on the same reference frame, same boat mein hai. Aur isi liye, mera velocity with respect to anyone, with respect to any object of the boat, my velocity is 6 km per hour. My velocity is 6 km per hour with respect to anyone on this boat, on this reference frame. Now, what is my velocity with respect to any person jo bhi yahan par hai? So, bank mein jo person hai. वो बैंक में जो पर्सन है उसका रिस्पेक्ट से मेरा क्या वेलोसिटी है? क्या ये 6 किलोमीटर पर आवर है? नहीं, because with respect to that person, he is in another frame of reference. He is on the bank. There is no water current on him. So with respect to any object on the bank, what is my velocity? This is the first problem. Then what is my velocity? Depends upon the resultant of my velocity and water current. Or ye depend karega ki whether I am moving in upstream, whether I am moving in downstream, or by what angle boat is moving with respect to water current. Because we know,
as two velocities are there on me. One is velocity of boat, another is velocity of water current. So if I want to add them, if I want to get the resultant, it is very much important to know the angle between these two. It is very much important to know the angle between these two. Then only it is possible for you to get the resultant. So with respect to any person sitting on the bank, I am taking two velocities, right? And I have to find the resultant one. Resultant of board velocity and water current velocity, right? So suppose you may example here that this boat is moving with a velocity of 6 km per hour in upstream. Water current is 5 km per hour. That is, I am moving against this water current. So what is my velocity with respect to any person on the bank? Usko lagega ki are main kitna velocity se ja raha hu, only 1 km per hour, kyunki water current to 5 km per hour aur mera 6 km per hour hai, lekin 5 resultant agar liya jaye to mera velocity kam ho jayegi. तो वही प्रॉब्लम हम आज सॉल्व करेंगे, राइट? सो लेट अस सॉल्व वन प्रॉब्लम फ्रॉम जी लेवल वन. सो क्वेश्चन ऐसे है, ए बोट टेक्स 2 hours टू ट्रैवल 8 किलोमीटर एंड बैक इन स्टील वाटर. Try to understand still water, जिसमें water current क्या है, zero है. जैसे कि अभी मैं जहाँ पर हूँ यहाँ पर still water नहीं है, water have certain velocity. Now if I consider a boat in a still water, then it takes 2 hours to go 8 kilometer and back to the same point. A boat takes 2 hours to travel 8 kilometer and back in still water. मतलब still water में एक point से मैं दूसरा point में गया, 8 kilometer travel किया, फिर उसी point में आ गया, मुझे कितना लगा, 2 hours. मतलब मैं गया, I move forward direction 8 kilometer, then backward direction 8 kilometer. That is, I have traveled 16 kilometer in 2 hours. So what is my boat velocity? I have to find it. Now the thing is that if the velocity of water is 4 km per hour, abhi water current ka velocity kya hai, 4 km per hour, the time taken for going upstream and 8 km and coming back, matlab water current hai 4 km per hour aur mujhe upstream jana hai fir downstream aana hai, wo bhi kitna hai, जाना अपस्ट्रीम में 8 किलोमीटर, डाउनस्ट्रीम में 8 किलोमीटर. अभी अपस्ट्रीम में जो जा रहा हूँ, डाउनस्ट्रीम में आ रहा हूँ, ये टोटल टाइम कितना लगेगा. जैसे कि मैं बोल दिया कि स्टील वाटर में 2 आवर्स में मैं 16 किलोमीटर कवर किया, राइट? नाउ द थिंग इज दैट आई एम मूविंग इन अपस्ट्रीम विथ इन अपस्ट्रीम 8 km, then downstream also 8 km, and I have to find the time of this journey. Remember two three things. Kya hai ki water current kitna hai, 4 km per hour. So let us solve this problem. Aapko ye sara options diya hai Z level 1 mein, theek hai? So let us solve this problem. Solution. So the thing is that ये boat still water में, boat जब 8 किलोमीटर इस direction में गया, इस direction में भी 8 किलोमीटर आया, right? 8 किलोमीटर आया, मतलब कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया मैं, 8 किलोमीटर 16 किलोमीटर. तो और टाइम कितना लगा, 2 आवर. सो वट इज द वेलोसिटी ऑफ बोट, वेलोसिटी ऑफ बोट VV is equal to 8 8 16
बाय टू मतलब 8 किलोमीटर पर आवर, 8 किलोमीटर पर आवर, राइट। ये वेलोसिटी ऑफ बोट है, 8 किलोमीटर फॉरवर्ड गया, 8 किलोमीटर बैक आया, मतलब 16 किलोमीटर, और 2 आवर लग गया, तो 8 किलोमीटर पर आवर इज द वेलोसिटी ऑफ बोट, हो गया। अभी देखते हैं कि अपस्ट्रीम में जा रहा हो और डाउनस्ट्रीम में आ रहा हो। ड्यूरिंग अपस्ट्रीम, अपस्ट्रीम में जब जा रहा हो, राइट, तब मेरा वेलोसिटी क्या होगा, वेलोसिटी क्या होगा और टाइम क्या लगेगा। ड्यूरिंग अपस्ट्रीम टाइम T1 इज इक्वल टू, हमें पता है टाइम इज इक्वल टू क्या है, एज यू नो वेलोसिटी इज इक्वल टू डिस्टेंस बाय टाइम, तो टाइम इज इक्वल टू क्या है, डिस्टेंस बाय वेलोसिटी। ड्यूरिंग अपस्ट्रीम 8 किलोमीटर ट्रैवल किया और वेलोसिटी कितना है, वेलोसिटी है अपस्ट्रीम में जा रहा हो मतलब अपोजिट डिरेक्शन में। वाटर करंट आपको पता है, वाटर करंट क्या है, 4 किलोमीटर पर आवर क्वेश्चन में बोल दिया, तो बोट वेलोसिटी है 8 किलोमीटर पर आवर, वाटर करंट है 4 किलोमीटर पर आवर। नाउ आई एम मूविंग इन अपस्ट्रीम, तो अपस्ट्रीम में जब जाऊंगा 8 माइनस 4 आ रहे ना, तो 8 माइनस 4 क्योंकि बोट वेलोसिटी है 8 किलोमीटर पर आवर और वाटर करंट है 4 किलोमीटर पर आवर, एक दूसरे का अपोजिट है, तो मैं दे दिया 8 माइनस 4, आपका आ गया 4 8, तो क्या है 2 आवर लग गया अपस्ट्रीम में जाने के लिए। 8 किलोमीटर अपस्ट्रीम में जाने के लिए मुझे कितना लगा, 2 आवर। अभी देखिए डाउनस्ट्रीम, डाउनस्ट्रीम में T2 इज इक्वल टू क्या आएगा, डाउनस्ट्रीम में सेम 8 किलोमीटर ही ट्रेवल कर रहा हूँ, लेकिन अब क्या आ रहा है कि 8 किलोमीटर पर आवर क्या है, किसका है, बोट का है, और 4 किलोमीटर पर आवर किसका है, वाटर करंट। दोनों वी आर मूविंग इन द सेम डायरेक्शन, मतलब दोनों वेलोसिटी ऐड हो जाएंगे, 8 प्लस 4 तो कितना होगा, 8 प्लस 12, तो क्या हो रहा है कि 8 बाई 12 आपको अगर ये करे तो 2 बाई 3, राइट, 2 बाई 3, और इसका अगर मिनट में लेके जाए 60 तो आ रहा है क्या, 40 मिनट, कितना आ रहा है, 40 मिनट, मतलब डाउनस्ट्रीम में 8 किलोमीटर ट्रैवल करने के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ 40 मिनट चाहिए, और अपस्ट्रीम में सेम वही डिस्टेंस ट्रैवल करने के लिए आपको 2 आवर लग रहा है, मतलब अपस्ट्रीम में जाने के लिए आपको टाइम ज़्यादा लग रहा है 2 आवर, मतलब वेलोसिटी बहुत ही कम हो गया, और डाउनस्ट्रीम में जब जा रहे हो तो ओनली 40 मिनट में हो रहा है, ठीक ना, हाँ 40 मिनट में हो रहा है, मतलब आपका टोटल टाइम कितना लग रहा है ड्यूरिंग द जर्नी, अपस्ट्रीम में 2 आवर, डाउनस्ट्रीम में 40 मिनट, मतलब 2 आवर एंड 40 मिनट लग रहे entire journey upstream and downstream. So I think there is a option with 2 hours and 40 minutes which will be your correct answer, right? So let us now try to understand the shortest distance traveled by this boat and the time taken by the boat or shortest time, right? To chalo. So now let us try to understand how we'll move or what will be the velocity of the boat, in which direction boat will move to cover the shortest distance between two bank. जैसे कि मेरा लेफ्ट साइड में एक बैंक है और राइट साइड में दूसरी बैंक है, और मुझे इस बैंक से उस बैंक में shortest distance travel करके जाना है। जैसा कि मान लीजिए ये रिवर का वेट है सपोज 1 किलोमीटर, और मुझे 1 किलोमीटर डिस्टेंस ट्रैवल करके उस बैंक में पहुंचना है, क्या ये पॉसिबल है, एंड इफ इट इज पॉसिबल व्हाट विल बी द वेलोसिटी ऑफ द बोट, व्हाट विल बी द डायरेक्शन ऑफ द बोट विथ रेस्पेक्ट टू वाटर करंट। सो लेट अस ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस फैक्ट। नाउ यू सी द बोट इज मूविंग, right now our boat is moving in upstream, right, with a certain velocity, boat is moving in upstream, water current is
in this direction, right? Now I want to cover the shortest distance, और ये shortest distance cover करने के लिए कौन सा direction में क्या angle होना पड़ेगा, let us try to understand. तो ये जो practical situation है उसी practical situation को मैं explain करके दे देता हूँ. So let us try to understand. So मैं suppose मान लीजिए ये हमारा river है, this is our river. So जैसे कि river water current is in this direction, right? Water current is in this direction. Water current with respect to ground is in this direction, right? या मान लीजिए अभी मेरा बोर्ड इस direction में हो रहा है, तो suppose मैं मान लेता हूँ water current is in this direction. Water with respect to ground. Velocity of water with respect to ground is this. मतलब मेरा river इसी direction में flow हो रहा है. Right? So river current, water current with respect to ground is in this direction. और मुझे क्या करना है, जैसे कि A point से B point में पहुंचना है, ये मेरा shortest distance है. और ये shortest distance अगर मुझे मिलना है तो मेरा boat का velocity क्या होगा, right? So suppose boat is इस direction में boat move किया, suppose मैं मेरा boat का velocity दिया, ये क्या हुई, velocity of boat with respect to ground, ये C point है. So A से C में boat जाना चाहते हैं और direction of the boat velocity is A to C, और जिसको मैंने velocity of boat with respect to ground ये दिया और ये एंगल थीटा दे दिया. वाटर करंट जैसे मैंने बताया कि वाटर करंट इज इन दिस डायरेक्शन. सो अभी बोट को क्या मिल रहा है कि दो वेलोसिटी मिल रहा है, एक वेलोसिटी ऑफ बोट विथ रिस्पेक्ट टू ग्राउंड और दूसरा वेलोसिटी है वेलोसिटी ऑफ वाटर करंट विथ रिस्पेक्ट टू ग्राउंड. मतलब ये बोट का ऊपर दो वेलोसिटी आ रहा है, एक वेलोसिटी ऑफ बोट विथ रिस्पेक्ट टू ग्राउंड और दूसरा है वाटर करंट विथ रिस्पेक्ट टू ग्राउंड. तो ये दोनों इस एंगल में काम कर रहे हैं. अभी मैंने क्या किया, मैंने अगर ये दोनों का रिजल्टेंट ले लेते तो एक रिजल्टेंट वेलोसिटी आ जाएगी. ये रिजल्टेंट वेलोसिटी को कहूँगा, विल कॉल इट वेलोसिटी ऑफ बोट विथ रिस्पेक्ट टू वाटर, राइट ना, वेलोसिटी ऑफ बोट विथ रिस्पेक्ट टू वाटर. मतलब बोट का ऊपर पहले था वेलोसिटी ऑफ बोट विथ रिस्पेक्ट टू ग्राउंड एक है, जैसे कि मान लीजिए वेलोसिटी ऑफ बोट विथ रिस्पेक्ट टू ग्राउंड है 5 किलोमीटर पर आवर, वाटर करंट का वेलोसिटी है 4 किलोमीटर पर आवर और ये दोनों मिलके जो रिजल्टेंट आ रहा है ये वेलोसिटी ऑफ बोट विथ रिस्पेक्ट टू वाटर, राइट. सो ये जो बी सी है उसको हम ड्रिफ्टिंग भी कहते हैं, क्योंकि बोट यहाँ पर आना चाहते लेकिन ये बोट आ नहीं पाया, बोट वहाँ पर चला गया. अभी बोट फॉलो कर रहे ए बी पाथ टू कवरिंग द शॉर्टेस्ट डिस्टेंस ए बी पाथ, राइट. सो ये ए बी पाथ जब इसको क्या कहते हैं कि शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, राइट. तो ये शॉर्टेस्ट डिस्टेंस पे जाना, आई रिपीट इट अगेन, इट वांट्स टू गो टू द पॉइंट सी बट बिकॉज ऑफ द वाटर करंट खींच के लेके गया, कहाँ पर लेके गया, बी पॉइंट में लेके गया. मतलब उसका ड्रिफ्टिंग हो गया, जाना चाहते सी में गया बी में, इसका ड्रिफ्टिंग हो गया. तो ये मुझे ड्रिफ्टिंग दी, ये क्वेश्चन आता है कितना ड्रिफ्ट हुआ और ये शॉर्टेस्ट डिस्टेंस कितना ट्रैवल किया, या क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि एंगल किस एंगल से मूव करने के लिए ये शॉर्टेस्ट पाथ कवर करेगा, ऐसे बहुत सारा क्वेश्चन आते हैं. तो ऐसे ही एक क्वेश्चन हम सॉल्व करते हैं. लेट अस सॉल्व वन क्वेश्चन. क्वेश्चन इज लाइक दैट, जैसे कि मैं इसको दिखा देता हूँ. ए बोट हैज ए स्पीड, बोट हैज ए स्पीड ऑफ 5 किलोमीटर पर आवर इन स्टील वाटर. जैसे कि मैं बोल दिया स्टील वाटर, जहाँ पर वाटर करंट जीरो है, तो बोट का वेलोसिटी कितना है 5 किलोमीटर पर आवर, मतलब विथ रिस्पेक्ट टू ग्राउंड मुझे मिल गया, मतलब मुझे वी वी जी मिल गया, राइट. अभी क्या है कि वेट क्या है इसका,
वेट बोल दिया 1 किलोमीटर रिवर का अलोंग द शॉर्टेस्ट पॉसिबल पाथ इन 15 मिनट, मतलब बोट का वेलोसिटी विथ रेस्पेक्ट टू ग्राउंड मिल गया। अभी मुझे अगर ये करना है कि द वेलोसिटी ऑफ द रिवर वाटर विथ रेस्पेक्ट टू द ग्राउंड इज 1 किलोमीटर पर आवर, 2 किलोमीटर पर आवर, 3 किलोमीटर पर आवर, अभी देख लीजिए। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, देखो वेलोसिटी ऑफ बोट विथ रेस्पेक्ट टू वाटर, राइट, वेलोसिटी ऑफ बोट विथ रेस्पेक्ट टू वाटर, इसका आप कैसे निकालोगे। तो इसके लिए आप अगर मान लीजिए कि वेलोसिटी ऑफ बोट विथ रेस्पेक्ट टू वाटर, ये अगर हम ट्रायंगल लॉ वेक्टर एडिशन लगा दे तो ट्रायंगल लॉ वेक्टर एडिशन से इजीली बाहर हो जाएंगे। जैसे कि एक को दे दो आप आई के वाई जे कैप, तो दूसरे को दे दोगे क्या आई कैप, मतलब एक एक्स डिरेक्शन ले लो एक वाई डिरेक्शन ले लो तो रिजल्टेंट आ जाएंगे, मतलब थर्ड साइड ये ट्रायंगल बना दिया एबीसी ट्रायंगल। तो ट्रायंगल लॉ क्या कहते हैं कि इफ़ टू साइड्स रिप्रेजेंट्स द टू वेक्टर्स देन द थर्ड और क्लोजिंग साइड रिप्रेजेंट द मैग्नीट्यूड, राइट, इसका डायरेक्शन भी आ जाते तो यही यहाँ से हो जाएंगे। सो मैं यही कर लेता हूँ, लेट अस ट्राई टू अंडरस्टैंड। अभी इसका क्या हो रहा है कि वेलोसिटी ऑफ बोट विथ रेस्पेक्ट टू ग्राउंड कितना आ रहा है कि 5 किलोमीटर पर बार, राइट, और कि स्टील वाटर क्रॉसेस ए रिवर ऑफ वेट 1 किलोमीटर अलोंग द शॉर्टेस्ट पॉसिबल पाथ इन 15 मिनट, मतलब वेलोसिटी ऑफ बोट, राइट, विथ रेस्पेक्ट टू रिवर और वाटर, क्योंकि शॉर्टेस्ट डिस्टेंस कवर किया तो क्या होगा कि वेलोसिटी इज इक्वल टू, हमें डिस्टेंस पता है 1 किलोमीटर 1 किलोमीटर 1 दे देता हूँ और डिवाइड 15 मिनट 15 मिनट, मतलब 50/60, तो क्या हो रहा है कि 1/4 आवर, मतलब 4 किलोमीटर पर आवर आ रही है क्या वेलोसिटी ऑफ बोट विथ रेस्पेक्ट टू वाटर। अभी अगर उसका रिवर करंट बाहर करना है, व्हाट इज द वेलोसिटी ऑफ द रिवर वाटर, रिवर वाटर अगर वेलोसिटी बाहर करना है तो ऑब्वियसली क्या होगा, स्क्वायर रूट ऑफ वी वी जी स्क्वायर माइनस बी बी डब्ल्यू स्क्वायर करना पड़ेगा, राइट ना, ठीक है। तो मैं कर दिया वी वी जी होल स्क्वायर माइनस बी बी डब्ल्यू होल स्क्वायर, राइट, तो आ रहा है क्या। सो जैसे कि आप देख रहे हैं कि रूट ओवर 5 स्क्वायर माइनस 4 स्क्वायर, तो आपका हो रहा है क्या 25 माइनस 16, मतलब 9, मतलब 3 किलोमीटर पर आवर, मतलब 3 किलोमीटर पर आवर क्या है रिवर करंट का वेलोसिटी है, रिवर करंट है। तो इसका ये हुआ है कि बोट करंट, बोट वेलोसिटी क्या है 5 किलोमीटर पर आवर, रिवर करंट कितना है 3 किलोमीटर पर आवर, ठीक है, और वो जो ट्रैवल किया और शॉर्टेस्ट डिस्टेंस कितना 1 किलोमीटर ट्रैवल किया इन 15 मिनट हो गया। सो मतलब वो जो वेलोसिटी आया ये क्या है जो हम बाहर किया कि 1 किलोमीटर शॉर्टेस्ट डिस्टेंस जो ट्रैवल किया इन 15 मिनट, तो ये क्या हुई कि वेलोसिटी ऑफ बोट विथ रेस्पेक्ट टू रिवर वाटर। तो मेरा मतलब ये कहने का मतलब है कि मेरा दो वेलोसिटी एवरी टाइम जो बोल रहे हो कि आई हैव टू वेलोसिटीज एंड आई हैव, एक है वेलोसिटी ऑफ बोट एंड अनदर है वेलोसिटी ऑफ रिवर वाटर एंड आई हैव टू फाइंड द रिजल्टेंट वन, और वही मेरा काम है और इसका एंगल बाहर करना है। इतना ज़्यादा कुछ टफ नहीं है, बात यही है आज यहाँ से मैं बोल रहा हूँ कि ये अगर ये रिवर में मुझे स्विम करना है तो फर्स्ट ऑफ ऑल आई हैव टू नो द डेप्थ ऑफ दिस रिवर, मतलब किसी भी जंग में जा रहे हो कहीं पर जा रहे हो द फर्स्ट थिंग इज दैट यू हैव टू नो द डेप्थ ऑफ दिस वन, राइट ना। सो जी और नीट के लिए अगर आप पूरा डेडिकेटेड है सो नो द डेप्थ ऑफ द क्वेश्चन लेवल ऑफ क्वेश्चन ऑफ जी मीन्स जी एडवांस एंड नीट, राइट। और एक बात है कि अपस्ट्रीम और डाउनस्ट्रीम लेकर भी मैं बोलने वाला हूँ, तो लेट अस इसके पहले लेट अस सॉल्व अनदर प्रॉब्लम एंड विल ऑल्सो डिस्कस फ्यू थिंग्स रेस्ट थिंग्स ऑफ दिस रिलेटिव मोशन, ओके। So now let us try to understand how to cover shortest distance, shortest time से
कैसे मैं एक बैंक से दूसरा बैंक में जा सकता हूँ? हाउ आई विल रीच फ्रॉम वन बैंक टू द अनदर बैंक विथ शॉर्टेस्ट टाइम, मिनिमम टाइम, राइट? सो मिनिमम टाइम में अगर मुझे उस बैंक में पहुँचना है तो आपको समझ में ही आ रहा है कि मुझे डाउनस्ट्रीम फॉलो करना पड़ेगा, बिकॉज इफ वी फॉलो द डाउनस्ट्रीम तो मेरा वेलोसिटी इंक्रीज होगा। जैसे कि मैं फर्स्ट प्रॉब्लम में बताया कि मेरा वेलोसिटी है 4 किलोमीटर पर आवर और रिवर का वेलोसिटी है 8 किलोमीटर पर आवर। जैसे कि इसको डायग्रामिकली मैं दिखाता हूँ, लेट अस ट्राई टू अंडरस्टैंड। ये रिवर है, राइट? सो ये रिवर करंट है, वाटर रिवर करंट विथ रिस्पेक्ट टू ग्राउंड, ये डिरेक्शन में। और मुझे अगर शॉर्टेस्ट डिस्टेंस फॉलो करना है तो मैं इस पॉइंट में हूँ, राइट? इस पॉइंट से मुझे इस डिरेक्शन में अगर मैं गया, वेलोसिटी ऑफ बोट विथ रिस्पेक्ट टू ग्राउंड, तो मैं इसी जगह पे पहुँच जाऊँगा, राइट ना? बी पॉइंट में मुझे इस डिरेक्शन अभी फॉलो करना पड़ेगा। पहले जब शॉर्टेस्ट डिस्टेंस का बात बोला तो क्या किया, अपस्ट्रीम में गया था, अभी डाउनस्ट्रीम में जा रहा हूँ, राइट? तो डाउनस्ट्रीम में अगर, या आप ऐसा भी फॉलो कर सकते हैं कि जैसे कि ये है, इस डिरेक्शन फॉलो कीजिए आप, हाँ, ये इस ये हाँ ए से बी में जाने के लिए। सो ये अगर हाँ ये होगा, अच्छा होगा कि लेटेस्ट ट्राई टू मूव फ्रॉम ए पॉइंट टू बी पॉइंट, और मैं ये दिया रिवर वेलोसिटी ऑफ बोट विथ रिस्पेक्ट टू ग्राउंड, मैं सीधा जाना चाहता हूँ। तो हर टाइम पे हमारा यही होता है कि आई वांट टू मूव फ्रॉम द पॉइंट ए टू द पॉइंट बी स्ट्रेट, लेकिन मैं स्ट्रेट नहीं जा पाता, मैं यहाँ पर आ जाता है, वेलोसिटी ऑफ बोट विथ रिस्पेक्ट टू रिवर, इसी डायरेक्शन में आ जाता हूँ। सो मतलब जब भी शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, शॉर्टेस्ट टाइम फॉलो करना है, मुझे सीधा स्ट्रेट लाइन में जाना चाहूँगा फ्रॉम वन बैंक टू द अनदर बैंक, लेकिन अनफॉर्चुनेटली नहीं जा पाऊँगा बिकॉज ऑफ द वाटर करंट। तो वाटर करंट खींच लेगा और इसीलिए मैं ए पॉइंट से सी पॉइंट में चला जाऊँगा। मतलब मेरा टेंडेंसी था ए से बी में जाना, लेकिन बिकॉज ऑफ द वाटर करंट मैं इसी पॉइंट में पहुँच जाऊँगा। तो मतलब ये शॉर्टेस्ट टाइम होगा लेकिन शॉर्टेस्ट डिस्टेंस नहीं होगा, राइट? सो लेट अस यूज दिस कंसेप्ट टू सॉल्व अनदर वन। यहाँ पर समझ में आ गया, आई थिंक वेलोसिटी ऑफ बोट विथ रिस्पेक्ट टू रिवर ये हुई। मैं बार बार एक ही चीज़ बोल रहा हूँ कि मुझे तीन टर्म याद रखना है। ना जाने कितना टीचर क्या क्या कितना बुक में कितना कुछ देते हैं, लेकिन इतना कुछ नहीं है। सिंपल थिंग आपको याद रखना पड़ेगा, दो वेलोसिटी का बात, एक है रिवर वाटर का वेलोसिटी और एक है बोट का वेलोसिटी, और दोनों का बीच में एंगल, बस खत्म, और कुछ नहीं है। फ्रॉम दिस वन यू विल गेट द रिजल्टेंट वेलोसिटी। सो हम लेट अस ट्राई टू अंडरस्टैंड, एक नीट का क्वेश्चन है तो ये भी सॉल्व कर लेते। ए बोट क्रॉसेस ए रिवर विथ ए वेलोसिटी ऑफ 8 किलोमीटर पर आवर। तो बोट जो ट्रैवल, बोट का वेलोसिटी विथ रिस्पेक्ट टू ग्राउंड कितना हो रहा है कि 8 किलोमीटर पर आवर। If the resulting velocity of the boat is, resulting velocity of the boat मतलब बोल रहे कि velocity of boat with respect to water is 10 km/h, और मुझे बाहर करना है velocity of river water, मुझे बाहर करना है velocity of river water, ठीक है, velocity of water with respect to ground मुझे निकालना है, राइट ना? तो इसको मैं क्या करूँ, वेलोसिटी ऑफ रिवर विथ रिस्पेक्ट टू ग्राउंड, राइट ना, इज इक्वल टू क्या होगा, वेलोसिटी ऑफ बोट विथ रिस्पेक्ट टू वाटर 10² माइनस वेलोसिटी ऑफ बोट विथ रिस्पेक्ट टू ग्राउंड, ये क्या हो गया 8² तो हो गया आपका 100 माइनस 64 मतलब √36 मतलब 6 km/h, मीन्स ऑप्शन इज दिस वन, ऑप्शन बी इज करेक्ट। सो द थिंग इज दैट जस्ट वन थिंग और टू थिंग समझना पड़ेगा कि वेलोसिटी ऑफ वाटर क्या है, वेलोसिटी ऑफ बोट क्या है, और एंगल क्या है, और उससे रिजल्टेंट कैसे निकालते हैं। जैसे कि वेक्टर में मिला तो वेक्टर एल्जेब्रा फॉलो कर दीजिए,
ट्रायंगल लॉ ऑफ वेक्टर एडिशन फॉलो कर लीजिए, तो यहाँ से आ जाएगा। सो ये प्रॉब्लम नॉट ओनली फॉर रिवर करंट और बोट का है, ये कहीं पर भी हो सकता है। दो ट्रेन, दो कार, एक फ्लाइट दूसरा फ्लाइट का रेस्पेक्ट से, ये सारे रिलेटिव मोशन में भी ऐसे ही काम में आते हैं। जैसे कि मैं एक एग्जांपल से तौर से बता देता हूँ कि आई एम इन ए कार एंड जो ड्राइवर है कार में, तो कार अगर 40 किलोमीटर पर आवर में कार ट्रैवल कर रहे, तो मेरा वेलोसिटी विथ रेस्पेक्ट टू ड्राइवर इज़ जीरो, ड्राइवर का वेलोसिटी विथ रेस्पेक्ट टू मी इज़ ज़ीरो। लेकिन जो रोड में खड़ा हुआ है, स्टैंड बाय है, रेस्ट में है, उसका रेस्पेक्ट से हम जो जा रहे तो वेलोसिटी क्या आएगा, 40 किलोमीटर पर आवर। अभी अगर दूसरा एक कार अगर मेरा डायरेक्शन में ही जाते हैं, वो 80 किलोमीटर पर आवर में जाते हैं, तो उसके रेस्पेक्ट से मेरा वेलोसिटी एक होगा। और मेरा कार का अपोजिट डायरेक्शन में अगर कोई कार चला के जाते हैं विथ 80 किलोमीटर पर आवर, तो उसके रेस्पेक्ट से मेरा वेलोसिटी और कुछ होगा। जैसे कि ये अपस्ट्रीम और डाउनस्ट्रीम का कंसेप्ट यूज़ किया। तो मेरा ये है कि जस्ट ट्राई टू अंडरस्टैंड द फैक्ट्स ऑफ फिजिक्स। जैसे कि दो बातें यहाँ से मैं बोल रहा हूँ कि एक है, जब अपस्ट्रीम में जा रहा हूँ मतलब मुझे कितना अपोजिशन फोर्स आ रहा है, लेकिन आई एम ओवरकमिंग ऑल द अपोजिंग फोर्सेस, कितना अपोजिंग फोर्स आ रहे हैं, ठीक है। मुझे अगर शॉर्टेस्ट टाइम में पहुँचना है तो डेस्टिनेशन में जाना है, तो मेरा वेलोसिटी, मैं तो वाटर करंट का वेलोसिटी चेंज नहीं कर सकूंगा, वाटर करंट का डायरेक्शन नहीं चेंज करूंगा कर पाऊंगा, तो मेरा मुझ में चेंज कर लेता हूँ। तो सोसाइटी में भी यही है कि आप सोसाइटी को और कोई भी फ्रेंड या कोई भी मेंबर शायद आपके साथ कुछ ये कर सकते हैं, लेकिन आप खुद को चेंज कर लोगे तो आभार काम कर लोगे। कितना भी डिफ़िकल्टीज आ जाए, अपने में अगर चेंज हो जाए तो सब कुछ चेंज हो जाएंगे, आप आगे चले जाओगे। और सेकंड बात यह है कि डाउन स्ट्रीम में कोई भी ऐसा फोर्स आ जाए तुमको उसका डायरेक्शन में लेके जाए, फिर आपको अगर स्टेबल रखना है तो आपके आप में भी उतना ही फोर्स होना चाहिए टू मेक योर सेल्फ स्टेबल, राइट। आज के लिए बस इतना ही, विल मीट विद यू ऑन द नेक्स्ट कोई भी प्रैक्टिकल ग्राउंड में, जैसे कि बेंडिंग ऑफ साइक्लिस्ट में समझा रहा हूँ नेक्स्ट सेशन में। तो आज के लिए बस इतना ही, बाय बाय एवरीवन।